देखिए फ्रेंड्स, ये जो एम्बुलेंस की आवाज़ आ रही है ये एवरी डे हमेशा हाफ आवर के बाद आती है। आप सोच सकते हो कि हमारी देश की स्थिति क्या है, अभी सिचुएशन क्या चल रही है। इसीलिए आप बिल्कुल सेफ रहो। आप सुन सकते हो ये आवाज़। शायद आप लोग के कानों तक ये आवाज़ जाए। ये आज की ही नहीं बल्कि पर डे हर एक हाफ आवर या 1 आवर के बाद ऐसी आवाज़ आती है। तो आप इसी से पता कर सकते हो कि क्या हो रहा है। तो इसलिए सेफ रहो। और अगर आप जान है तो जहान है। हाँ, यस, मोदी जी डायलॉग, जान है तो जहान है।